हेलो दोस्तों, हम लोग फिर से उपस्थित हैं आप लोगों के समक्ष साइंस का तीसरा वीडियो लेकर। आप लोग इस वीडियो को देखिए और कमेंट सेक्शन में बताइए कि ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का वीडियो। तो आज का पहला क्वेश्चन है कि सेलिंग प्रतिशत मूंगफली की गुणवत्ता ज्ञात करने का एक आधार है। सेलिंग प्रतिशत से क्या ज्ञात किया जाता है? मूंगफली में दानों का प्रतिशत। एक एक आदमी बताएंगे क्या ज्ञात किया जाता है। मूंगफली में दानों की प्रतिशत। बिल्कुल, मूंगफली में दानों का प्रतिशत ज्ञात किया जाता है। चलिए आपका क्वेश्चन है अब कि विश्व का सबसे पुराना खाद्यान्न कौन सा है? जौ। बिल्कुल, जौ जो होता है विश्व का सबसे पुराना खाद्यान्न होता है। आप बताइए विजय जी कि किस बकरी को विश्व की दूध की रानी के नाम से भी जाना जाता है? सानन बकरी को विश्व की दूध की रानी के नाम से जाना जाता है। चलिए आपका क्वेश्चन अब आएगा कि हस्तचलित चारा काटने की मशीन में फ्लाई व्हील किस प्रकार के लोहे का बना होता है? ढलवा लोहा। तेज में बोलिए। ढलवा लोहा का बना होता है फ्लाई व्हील। चलिए आपका क्वेश्चन है कि प्रति 100 ग्राम भैंस के दूध में कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है? 90 कैलोरी। बिल्कुल, 90 कैलोरी ऊर्जा प्रति 100 ग्राम भैंस के दूध से प्राप्त की जाती है। आप बताइए कि मनुष्य के रक्त में लाल रंग का कारण क्या होता है? हीमोग्लोबिन। बिल्कुल, मनुष्य का रक्त हीमोग्लोबिन के कारण लाल रंग का होता है। अगला क्वेश्चन है कि मनुष्य में गैस्ट्रिक रस किस अंग से स्रावित किया जाता है? आपका क्वेश्चन है आमाशय से स्रावित किया जाता है। ठीक है, आप बताइए कि द ओरिजिन ऑफ स्पीशीज पुस्तक किसने लिखा है? चार्ल्स डार्विन ने। बिल्कुल, चार्ल्स डार्विन ने यह पुस्तक लिखा है। चलिए आप बताइए कि प्रोसेसर की गति किस मात्रक में मापी जाती है? मेगाहर्ट्ज। बिल्कुल, मेगाहर्ट्ज में प्रोसेसर की गति मापी जाती है। बंद कीजिएगा उसको। अगला क्वेश्चन है आपका कि डीपीटी का टीका बच्चों को किन रोगों से रक्षा के लिए लगाया जाता है? टिटनेस, डिप्थीरिया और कफ। बिल्कुल, टिटनेस, डिप्थीरिया और व्हूपिंग कफ के लिए डीपीटी का टीका लगाया जाता है। ठीक है, आप बताइए कि वयस्क मनुष्य का हृदय चक्र का समय कितना होता है? 0.8 सेकेंड। बिल्कुल, 0.8 सेकेंड होता है वयस्क मनुष्य के हृदय चक्र का समय। आप बताइए मछली में श्वसन हेतु अंग होता है, उसका नाम क्या है? गिल्स, ऐसे हिंदी में क्लोम कहते हैं। ठीक है ना, क्लोम। आप बताइए वाटसन व क्रिक को जीव विज्ञान की किस खोज के लिए नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया? डीएनए के डबल हेलिक्स का मॉडल। बिल्कुल, डीएनए के डबल हेलिक्स मॉडल के खोज के लिए वाटसन और क्रिक को नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया। आप बताइए कि बैक्टीरिया की खोज किसने की थी? ल्यूमेनहॉक। एंटोनी वान ल्यूमेनहॉक ने बैक्टीरिया की खोज की थी। चलिए आप बताइए विज्ञान के किस शाखा को एग्रोस्टोलॉजी कहा जाता है? घास के अध्ययन। बिल्कुल, घास के अध्ययन को एग्रोस्टोलॉजी शाखा के अंतर्गत किया जाता है। ठीक है, आपका क्वेश्चन है कि मानव शरीर में विटामिन के का निर्माण किस अंग में होता है? कोलोन बैक्टीरिया के कारण बढ़ियात में। मानव शरीर में विटामिन के का निर्माण कोलन बैक्टीरिया के द्वारा किया जाता है। ठीक है, आप बताइए कि पेडियाट्रिक्स का संबंध किससे है? पेडियाट्रिक्स का संबंध बिल्कुल बच्चों के रोगों से है। पेडियाट्रिक्स का संबंध बच्चों के रोगों से है। ठीक है, आप बताइए कि हाइपोग्लाइसेमिया नामक रोग रक्त में किसकी कमी से होता है? विटामिन B6। किसकी? विटामिन B6 नहीं, हाइपोग्लाइसीमिया नामक रोग रक्त में किसकी कमी से होता है? ग्लूकोज की कमी के कारण। ग्लूकोज की कमी के कारण होता है। आप बताइए कि हाइग्रोमीटर से क्या मापा जाता है? अपेक्षिक आर्द्रता। बिल्कुल, अपेक्षिक आर्द्रता को मापा जाता है हाइग्रोमीटर से। ठीक है, अगला क्वेश्चन बताइएगा रासायनिक दृष्टि से चीनी क्या है? सुक्रोज, कार्बोहाइड्रेट। रासायनिक दृष्टि से चीनी क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट होता है। आप बताइए कि एंटीपायरेटिक दवा ली जाती है कब? बुखार। बिल्कुल, बुखार को कम करने के लिए एंटीपायरेटिक दवा का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, आप बताएंगे कि मूत्र का पीला रंग किसके कारण होता है? यूरोक्रोम के कारण। बिल्कुल, यूरोक्रोम के कारण मूत्र का रंग पीला हो जाता है। ठीक है ना, आप बताइए कि हाइपोकॉन्ड्रिया बीमारी क्या होती है? हाइपोकॉन्ड्रिया बीमारी। हाँ, हाइपोकॉन्ड्रिया जो बीमारी होती है वो क्या होती है? आप बताइए। कोई भी व्यक्ति जो है मतलब स्वास्थ्य को लेकर के अगर चेतना अपने करे स्वास्थ्य तो के विषय में असामान्य मानसिक चिंता जो होता है ना, उसी बीमारी को कहते हैं क्या? हाइपोकॉन्ड्रिया। आप बताइए नेत्रदान में रोगी आंख के किस भाग का प्रत्यारोपण करता है? कर्निया का। बिल्कुल, नेत्रदान में जो रोगी होता है अपने आंख का कर्निया का प्रत्यारोपण करता है। ठीक है, आप बताइएगा पेलाग्रा रोग किसकी कमी के कारण होता है? बिल्कुल, पेलाग्रा जो रोग होता है ना, नियासिन की कमी के कारण होता है। चलिए आपका क्वेश्चन है कि चंद्रमा के तल से आकाश का काला दिखना किस कारण होता है? प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। बिल्कुल, प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। ठीक है, आप बताइए कि खसरा होने का कारण क्या है? खसरा क्यों हो जाता है बताइए? वायरस के। बिल्कुल, वायरस से खसरा हो जाता है। ठीक है, अब आप बताइएगा कि सामान्य स्थिति में हृदय में आने वाला रक्त का कितना प्रतिशत भाग गुर्दा में मिलता है? 24%।
बिल्कुल, जितना रक्त आता है ना उसका 24% भाग ही गुर्दा में मिल पाता है। ठीक है, आपका क्वेश्चन है कि नाइलन प्लास्टिक्स के आविष्कारक कौन थे? केरोथर्स। नाइलन प्लास्टिक के आविष्कारक कौन थे? केरोथर्स थे, और इन्होंने नाइलन प्लास्टिक की स्थापना 1937 ईस्वी में की थी। चलिए आप बताइए, रूटाइल जिसे TiO2 कहते हैं किस धातु का अयस्क है? टाइटेनियम का। बिल्कुल, टाइटेनियम का अयस्क होता है रूटाइल। आप बताइए कि लेड ऑक्साइड PbO का व्यापारिक नाम क्या है? लिथार्ज। बिल्कुल, लिथार्ज होता है लेड ऑक्साइड PbO का व्यापारिक नाम। चलिए आप बताइएगा कि हिंदुस्तान ऑर्गेनिक केमिकल लिमिटेड कहाँ स्थित है? कोलबा, महाराष्ट्र। बिल्कुल, कोलबा महाराष्ट्र में हिंदुस्तान ऑर्गेनिक केमिकल लिमिटेड स्थित है। चलिए आप बताइएगा, स्तनधारी प्राणियों में रक्त का सबसे अधिक तापमान किस पशु का होता है? वेल का। बिल्कुल, वेल का रक्त का जो तापमान होता है स्तनधारी प्राणियों में सबसे ज्यादा होता है। आपका क्वेश्चन है, रेडियो एक्टिविता की इकाई क्या है? क्यूरी। बेकुरल है। रेडियो एक्टिविता की इकाई क्या है? बेकुरल है। ठीक है, अब बताइएगा कि ध्वनि से संबंधित विज्ञान की शाखा को क्या कहते हैं? एकॉस्टिक कहते हैं। ध्वनि से संबंधित विज्ञान की शाखा को एकॉस्टिक कहा जाता है। चलिए आपका क्वेश्चन है कि इलेक्ट्रॉन की विराम ऊर्जा कितनी होती है? 0.51 मेगावोल्ट होती है। 0.51 मेगावोल्ट होती है। आप बताइएगा, प्रदीप्त घनत्व का मात्रक क्या होता है? लक्स। बिल्कुल, लक्स जो होता है प्रदीप्त घनत्व का मात्रक होता है। अगला क्वेश्चन है कि जीवन के उद्भव का प्रथम वैज्ञानिक विवरण किस वैज्ञानिक ने प्रस्तुत किया था? AI ओपेनिक ने किया था। ठीक है, जीवन के उद्भव का वैज्ञानिक विवरण जो किया था उस वैज्ञानिक का नाम क्या था? AI ओपेनिक। ठीक है ना। अगला क्वेश्चन आप बताइएगा, इंसुलिन की खोज किसने की थी? बैंटिक ने। FG बैंटिक ने की थी इंसुलिन की खोज। ठीक है, आपका क्वेश्चन है कि सुपर फास्फेट उर्वरक का सूत्र क्या है? सुपर फास्फेट उर्वरक का सूत्र क्या होता है? तो याद रखेंगे, आपको याद है? आपको CaPb3O4। नहीं, ठीक है, हम बताते हैं, CaH2PO4 का होल 2। सुपर फास्फेट जो उर्वरक होता है उसका सूत्र होता है CoAH2PO4 का होल 2। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन आपका है कि पानी का घनत्व किस तापमान पर होता है? पानी का अधिकतम घनत्व किस 4 डिग्री सेल्सियस। बिल्कुल, 4 डिग्री सेल्सियस पर पानी का जो घनत्व होता है वो अधिकतम होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, बताइए कि हड्डियों में फास्फोरस किस रूप में पाया जाता है? कैल्शियम फॉस्फेट के रूप में। बिल्कुल, कैल्शियम फॉस्फेट के रूप में हड्डियों में क्या पाया जाता है? फास्फोरस पाया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आप बताइए कि किस उपकरण के द्वारा ध्वनि तरंगों का प्रयोग करके समुद्र की गहराई नापी जाती है? सोनार। बिल्कुल, सोनार का प्रयोग करके समुद्र की गहराई मापी जाती है। चलिए आपका क्वेश्चन है कि मूत्र में एल्ब्यूमिन आने से किस अंग के गड़बड़ होने की संभावना होती है? ब्रिक। तो ठीक है, अगर मूत्र के अंदर आपका एल्ब्यूमिन आ रहा है तो समझिए कि आपकी किडनी खराब हो गई है। ठीक है, यानी कि आपका ब्रिक गड़बड़ हो गया है। ठीक है ना। आप बताइए, आपका क्वेश्चन है कि मैनोमीटर से क्या मापते हैं? गैसों का दाब। बिल्कुल, गैसों के दाब को मैनोमीटर से मापा जाता है। ठीक है, आप बताइए कि पायरिडॉक्सिन किसका रासायनिक नाम है? पायरिडॉक्सिन किसका रासायनिक नाम है? चलिए आप बताइए। B6। विटामिन B6 का रासायनिक नाम पायरिडॉक्सिन होता है। ठीक है, आपका क्वेश्चन है, बताइए कि 4 अर्ध आयुओं के पश्चात किसी रेडियो एक्टिव पदार्थ का कितना भाग अवघटित रह जाएगा? 1/16। 1/16 भाग अर्थात 6.25% भाग अवघटित रह जाएगा 4 अर्ध आयु के पश्चात। ठीक है, शुष्क छिपाक का कारण क्या है? शुष्क छिपाक। हाँ, शुष्क छिपाक विटामिन ए की कमी। ठीक है, आप बताइए सोडियम के किस यौगिक को वाटर ग्लास कहा जाता है? सोडियम सिलिकेट। बिल्कुल, सोडियम सिलिकेट को वाटर ग्लास कहते हैं। ठीक है, आप बताइए चुंबकीय दृष्टि से ऑक्सीजन क्या है? ऑक्सीजन एक अणुचुंबक। बिल्कुल, अणुचुंबकीय पदार्थ होता है ऑक्सीजन। ठीक है, आप बताइएगा एक रेडियो एक्टिव तत्व का परमाणु क्रमांक Z है, इसमें बीटा कण उत्सर्जित होने पर यह कितना हो जाएगा? बीटा कण उत्सर्जित होने पर Z+1। आप बताइए, एक रेडियो एक्टिव तत्व का परमाणु क्रमांक Z और इसमें क्या किया जा रहा है कि बीटा कण को उत्सर्जित किया जा रहा है, तो इसका परमाणु क्रमांक कितना हो जाएगा? तो याद रखेंगे Z+1 हो जाएगा। आप बताइएगा कि रदरफोर्ड ने, क्वेश्चन है कि रदरफोर्ड ने भौतिकी के किस मूल कण की खोज की थी? प्रोटॉन। बिल्कुल, प्रोटॉन की खोज रदरफोर्ड ने की थी। ठीक है, रक्त का थक्का किस रोग में नहीं जमता है? हीमोफीलिया रोग में रक्त का थक्का नहीं जमता है। ठीक है, आप बताइए डीएनए उपस्थित रहता है कहाँ? केंद्रक। बिल्कुल, केंद्रक में उपस्थित रहता है डीएनए। ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, अनुवांशिकता की भूमिका किसने निर्दिष्ट की थी? अनुवांशिकता की भूमिका को किसने निर्दिष्ट किया था? ग्रेगर मेंडल ने। बिल्कुल, ग्रेगर जॉन मेंडल ने अनुवांशिकता की भूमिका को निर्दिष्ट किया था। चलिए आप बताइए, एक परमाणु द्रव्यमान इकाई 1 AMU को पूर्ण रूप से ऊर्जा में परिवर्तित करने के लिए किस प्रकार परिवर्तित करने के लिए कितनी ऊर्जा मुक्त होती है? फिर से क्वेश्चन सुनिए।
क्वेश्चन है कि एक परमाणु द्रव्यमान इकाई को पूर्ण रूप से ऊर्जा में परिवर्तित करने के लिए कितनी ऊर्जा मुक्त होती है? आप बताइए। 931 मेगावोल्ट, ठीक है ना, मेगावोल्ट, ठीक है। आप बताइएगा कि पानी में हवा का बुलबुला किस प्रकार के लेंस के भांति कार्य करता है? अवतल लेंस के भांति। बिल्कुल, पानी के अंदर हवा का जो बुलबुला होता है वो अवतल लेंस की भांति कार्य करता है। आप बताइएगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट किस भौतिक राशि का मात्रक? ऊर्जा। बिल्कुल, ऊर्जा का मात्रक होता है इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। अगला क्वेश्चन बताइएगा कि साबुन के बुलबुले में प्रकाश की घटना के कारण रंग दिखाई देते हैं। व्यक्तिकरण के कारण। प्रकाश का एक घटना होता है व्यक्तिकरण, और उसी व्यक्तिकरण के कारण साबुन में क्या दिखाई देते हैं? साबुन के बुलबुला में रंग दिखाई देते हैं, ठीक है। आप बताइएगा कि गतिमान आवेश उत्पन्न करता है। गतिमान आवेश क्या उत्पन्न करता है? गतिमान चुंबकीय क्षेत्र तथा विद्युत क्षेत्र दोनों उत्पन्न करता है, ठीक है। आप बताइए, आपका क्वेश्चन है कि डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था? अल्फ्रेड नोबेल। बिल्कुल, अल्फ्रेड नोबेल ने डायनामाइट का आविष्कार किया था। चलिए आप बताइएगा कि किसी तारे का रंग किसका परिचायक है? ताप का सूचक है। बिल्कुल, तारे का जो रंग होता है उसके ताप का परिचायक होता है। आपका क्वेश्चन है कि भारी जल का रासायनिक सूत्र क्या होता है? ड्यूटेरियम ऑक्साइड होता है, ठीक है। आप बताएंगे अर्जेंटाइन किस धातु का अयस्क? चांदी। बिल्कुल, चांदी का अयस्क को अर्जेंटाइन कहते हैं। आपका क्वेश्चन है कि दूध का पीएच मान कितना होता है? 6.6 होता है दूध का पीएच मान, 6.6 होता है। अगला क्वेश्चन है कि मनुष्य के शरीर में पित्त कहाँ बनता है? यकृत में। आपका क्वेश्चन नहीं था? अच्छा आपका था, ठीक है। मनुष्य के शरीर में पित्त कहाँ बनता है और कहाँ इकट्ठा होता है? पित्ताशय में। देखिए, बनता यकृत में है और इकट्ठा पित्ताशय में होता है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन आप बताएंगे कि मानव शरीर की सबसे छोटी मांसपेशी का क्या नाम है? एस्टेपेडियस है मानव शरीर के सबसे छोटी मांसपेशी का नाम, ठीक है। आप बताएंगे हिस्टोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? ऊतकों का अध्ययन। बिल्कुल, ऊतकों का अध्ययन को हम लोग हिस्टोलॉजी में करते हैं, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन आप बताइएगा कि न्यूटन प्रति किलोग्राम किस भौतिक राशि का मात्रक है? न्यूटन प्रति किलोग्राम नहीं, न्यूटन प्रति किलोग्राम किस भौतिक राशि? बिल्कुल, एक्सेलरेशन यानी कि त्वरण का मात्रक है। आप बताएंगे कि आप ही का क्वेश्चन है कि आयोडीन टिक्चर क्या है? आयोडीन का एल्कोहली विलयन। बिल्कुल, आयोडीन का एल्कोहली विलयन को आयोडीन टिंचर कहते हैं, ठीक है। आप बताइए रेडियो तरंग वायुमंडल के किस मंडल से परावर्तित होती है? आयन मंडल से। बिल्कुल, आयन मंडल से रेडियो तरंग जाकर परावर्तित हो जाती है। आपका क्वेश्चन है कि टमाटर का रंग पकने पर लाल क्यों हो जाता है? लाइकोपिन के कारण। तेज में बोलिए। लाइकोपिन। बिल्कुल, लाइकोपिन के कारण टमाटर का रंग पकने पर लाल हो जाता है, ठीक है। आप बताइए कि पारिस्थितिकी संबंधित है। पारिस्थितिकी संबंधित है जीव और पर्यावरण के बीच। बिल्कुल, जीव और पर्यावरण के बीच संबंध को पारिस्थितिकी के कहते हैं, ठीक है ना। आपका क्वेश्चन है कि भारत में अंतरिक्ष आयोग की स्थापना कब की गई थी? भारत में अंतरिक्ष आयोग की स्थापना कब की गई थी बताइए? 1972। बिल्कुल। सर्वप्रथम कृत्रिम गर्भाधान भारत में कब प्रारंभ किया गया? 1948। नहीं, 1942 यानी कि 1942 में सबसे पहले कृत्रिम गर्भाधान किया गया था। आई राइट क्या है? आई राइट क्या है? विकलांगों का कंप्यूटर है। बिल्कुल, विकलांगों के लिए जो कंप्यूटर होता है उसे आई राइट कहते हैं, ठीक है। पृथ्वी का पलायन वेग कितना है? 11.2। बिल्कुल, 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड पृथ्वी का पलायन वेग है। आप बताएंगे कि इंद्रधनुष किसका उदाहरण है? इंद्रधनुष विक्षेपण, अपवर्तन, विक्षेपण तथा पूर्णांतरिक परिवर्तन का उदाहरण होता है इंद्रधनुष, ठीक है। पुष्प विभिन्न रंगों के होते हैं क्योंकि उनमें पाया जाता है एंथोसाइनिन। बिल्कुल, एंथोसाइनिन पाया जाता है पुष्प में, इसीलिए पुष्प जो होते हैं विभिन्न रंगों के होते हैं, ठीक है। आप बताइएगा कि सेब का खाने योग्य भाग क्या है? पुष्पांशल, ठीक है। पुष्पासन जो होता है रसदार थैलेमस कहिए इसको। सेब का खाने योग्य भाग क्या होता है? रसदार थैलेमस, ठीक है। मानव शरीर में 1 मिनट में कितनी बार हार्ट बीट होती है? 72 बार। बिल्कुल, 72 बार हार्ट बीट होती है। अगला क्वेश्चन है कि स्वयं बिना बदले रासायनिक अभिक्रिया की दर को परिवर्तन लाने वाले पदार्थ को क्या कहते हैं? उत्प्रेरक। उसे उत्प्रेरक कहते हैं। ये क्या करते हैं कि स्वयं नहीं बदलते हैं लेकिन रासायनिक अभिक्रिया के दर में क्या कर देते हैं? बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। बिल्कुल। फ़ारेनहाइट पैमाने के अनुसार पानी का सामान्य तापमान क्वथनांक कितना होता है? 212 डिग्री फ़ारेनहाइट, ठीक है ना। आप बताइएगा कि समान परमाणु संख्या लेकिन अलग द्रव्यमान संख्या वाले अणु क्या कहलाते हैं? परमाणु संख्या समान है लेकिन द्रव्यमान संख्या अलग है, ऐसे अणु को आइसोटोप कहते हैं, ठीक है, समस्थानिक कहते हैं, ठीक है। आप बताइएगा कि जिब्रेलिन्स के मुख्य कार्य क्या है? जिब्रेलिन क्या करता है कि जो बौने पौधे होते हैं, हाँ, उसकी लंबाई को बढ़ाता है। हाँ, ठीक है। बौने पौधे को लंबा करना, फूलों को बनाने में मदद और बीजों के अंकुरण को प्रोत्साहित करने का काम करता है कौन? जिब्रेलिन। एबासिसिक एसिड का मुख्य कार्य क्या होता है? एबासिसिक एसिड का मुख्य कार्य क्या होता है, कोई बता सकता है?
देखिए हम बता रहे हैं कि बीजों को सुसुप्त अवस्था में सख्त पत्तियों के बिलगन में मुख्य भूमिका, पुष्पन में बाधक, ये सभी काम जो होता है एब्सिसिक एसिड का होता है। अगला क्वेश्चन है कि एथिलीन का मुख्य कार्य क्या है? एथिलीन, हाँ, एथिलीन का मुख्य कार्य फलों को पकाने, बिल्कुल, फल को पकाने में सहायक और मादा पुष्पों की संख्या में वृद्धि करता है, पत्तियों, पुष्पों एवं फलों के बिलगन को प्रेरित करता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि फूल खिलाने वाला हार्मोन कौन सा है? कौन सा हार्मोन फूल खिला देता है? फ्लोरीजेंस। क्या नाम है इसका? फ्लोरीजेंस होता है। बिल्कुल सही जवाब है आपका कि फ्लोरीजेंस जो हार्मोन होता है ये फूल को क्या कर देता है? खिला देता है। बताइएगा कि किस हार्मोन की सहायता से पौधे के जख्म भर जाते हैं? किस हार्मोन की सहायता से पौधे के जख्म भर जाते हैं? बताइए, किस हार्मोन की सहायता से पौधे के जख्म भर जाते हैं? ट्राउमेटिन। बिल्कुल, ट्राउमेटिन हार्मोन की सहायता से पौधे के जख्म भर जाते हैं। ट्राउमेटिन। अगला क्वेश्चन है कि तंबाकू का मोज़ेक रोग किस कारण से होता है? वायरस के। बिल्कुल, उसका नाम बताइए। उस वायरस का है। चलिए छोड़िए, तंबाकू में क्या होता है, क्या पाया जाता है? उसमें निकोटीन पाया जाता है। ठीक है, तंबाकू में निकोटीन विषैला पदार्थ होता है निकोटीन, और ये जो रोग होता है ना मोज़ेक रोग, ये वायरस के कारण होता है। ठीक है, अब बताइएगा कि किस रोग में पत्तियों में चितक बड़ेपन का बौनेपन के लक्षण प्रदर्शित होते हैं? मोज़ेक रोग होगा। हाँ, पोटैटो के मोज़ेक रोग में क्या होता है कि पत्तियों में चितक बड़ेपन का बौनेपन लक्षण देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन है आपका कि आलू के सैथिल रोग का कारण कौन सा जीवाणु है? आलू के सैथिल रोग का कारण कौन सा जीवाणु है? बताइए। जीवाणु तो याद नहीं है, बताइएगा, किसी को कोई बता सकता है? तो इसका नाम है स्यूडोमोनास सेलोसीरियम। ठीक है, तो इसको थोड़ा सा याद रखेगा, सेडियोमोनास उसका नाम होता है। सेडियोमोनास जीवाणु के कारण आलू में मोज़ेक रोग होता है। ठीक है, आलू में सैथिल रोग होता है, सॉरी। अगला क्वेश्चन है कि ब्लैक आर्म ऑफ कॉटन रोग का कारण कौन सा जीवाणु है? ब्लैक आर्म ऑफ कॉटन रोग का कारण कौन सा जीवाणु होता है? ब्लैक आर्म ऑफ कॉटन रोग का ज़ैंथोमोनास। बिल्कुल, ज़ैंथोमोनास नामक जीवाणु जो होता है ये ब्लैक आर्म ऑफ कॉटन रोग का कारण होता है। अगला क्वेश्चन आपका है कि साइट्रस कैंसर रोग का कारण कौन सा जीवाणु होता है? ज़ैंथोमोनास सिट्री। बिल्कुल, ज़ैंथोमोनास सिट्री जो होता है ना ये साइट्रस कैंसर रोग का कारण होता है। आपका क्वेश्चन है कि गेहूं के टुंडू रोग का कारण कौन सा जीवाणु होता है? टेट्रियम। बिल्कुल, कैरिनोबैक्टीरियम जो होता है ना कैरिनोबैक्टीरियम ट्रिटिटी जो होता है ना गेहूं के टिंडू रोग के कारण होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि आम एवं बैंगन में लिटिल लीफ रोग किस तत्व की कमी से होता है? आम एवं बैंगन में लिटिल लीफ रोग किस तत्व की कमी से होता है? जास्ता की कमी से होता है। आपका क्वेश्चन है कि नींबू में डाइवेक रोग किस तत्व की कमी से होता है? तांबा। बिल्कुल, तांबा की कमी से नींबू में क्या रोग, कौन सा रोग होता है? डाइवेक रोग होता है। सबसे बड़ा आवृत वृक्ष का नाम क्या है? यूकेलिप्टस। बिल्कुल, यूकेलिप्टस जो होता है ना सबसे बड़ा आवृत बीजी वृक्ष होता है। आपका क्वेश्चन है कि सबसे कम गुणसूत्र वाला पादप कौन सा होता है? हेप्लोपस। बिल्कुल, हेप्लोपस ग्रेसिलिस जो पादप होता है ना सबसे। अगला क्वेश्चन है कि सबसे छोटा नग्नबीजी पादप कौन सा है? सबसे छोटा नग्नबीजी पौधा। सबसे छोटा नग्नबीजी पादप का नाम क्या है? जैमिया पिग्मिया। बिल्कुल सही जवाब है। आप बताइएगा कि सबसे भारी कास्ट, आपका क्वेश्चन सबसे भारी कास्ट वाला पौधा कौन सा है? सबसे भारी कास्ट वाला पौधा कोई बता सकता है? बताइए। हार्डीवर्चीय बनेका। बिल्कुल, हार्डीवर्चीय बनेका। ठीक है, सबसे छोटी कोशिका कौन सी होती है? आप बता दीजिए। सबसे छोटी कोशिका कौन सी होती है? सबसे छोटी कोशिका कौन सी होती है? सबसे छोटी कोशिका कोई बताएगा? माइकोप्लाज्मा और गैलीसेप्टिकम। बिल्कुल, माइकोप्लाज्मा गैलीसेप्टिकम की कोशिका जो होती है ना सबसे छोटी होती है। टेनिस गेंद जैसा फल कौन सा होता है? बताइए। कैंथ जो फल होता है ना टेनिस के गेंद के जैसा होता है। आपका क्वेश्चन है कि जंगल की आग किस पौधे को कहा जाता है? जंगल की आग किस पौधे को कहा जाता है? कोई बता सकता है? बिल्कुल, ढाक के पौधे को जंगल की आग कहा जाता है। याद नहीं है ना? अगला क्वेश्चन है कि कॉफी देने वाले पौधे में कौन सा तत्व मौजूद रहता है? कैफीन। बिल्कुल, कॉफी देने वाले पौधों में कैफीन तत्व मौजूद रहता है। अगला क्वेश्चन आप बताइएगा, अफीम किस पौधे से प्राप्त की जाती है? पोपी। बिल्कुल, अफीम जो होता है ना ये किससे प्राप्त की जाती है? पोपी से प्राप्त की जाती है। अगला क्वेश्चन है कि हीरोइन किससे प्राप्त की जाती है? आपका क्वेश्चन है कि हीरोइन किससे प्राप्त की जाती है? दूध से। हीरोइन किससे प्राप्त की जाती है? तो अफीम पोस्ता से हीरोइन प्राप्त की जाती है। मसाला लौंग पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है? पुष्प कली से। बिल्कुल, पुष्प की कली से प्राप्त होती है लौंग। ठीक है, परिस्थितिक तंत्र या परितंत्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने किया था?
टेंस ले। टेंस ले। परिस्थितिक तंत्र या परितंत्र का प्रयोग सबसे पहले टेंस ले किया था। आपका क्वेश्चन है कि प्राथमिक उपभोक्ता के अंतर्गत कौन से जीव आते हैं? उपभोक्ता प्राथमिक उपभोक्ता के अंतर्गत गाय, बकरी और भैंस जो हरे पादप को खाते हैं उसे प्राथमिक उपभोक्ता कहते हैं। बढ़िया। जो हरे पौधे को खाते हैं उन्हें प्राथमिक उपभोक्ता कहते हैं, जैसे कि गाय, भैंस, बकरी, यानी कि शाकाहारी को प्राथमिक उपभोक्ता कहा जा सकता है। ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि उपभोक्ता कितने प्रकार के होते हैं? बता दीजिए। 3 प्रकार के। कौन कौन से? प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता और तृतीयक उपभोक्ता। ठीक है। अब बताइएगा कि द्वितीयक उपभोक्ता के अंतर्गत कौन से जीव आते हैं? द्वितीयक उपभोक्ता के अंतर्गत कौन से जीव आते हैं? बता दीजिए। जैसे मनुष्य आ जाएगा। द्वितीय उपभोक्ता प्राथमिक उपभोक्ता का सेवन करते हैं। बिल्कुल। वे जो प्राथमिक उपभोक्ताओं को अपने भोजन के रूप में प्रयुक्त करते हैं उन्हें द्वितीय उपभोक्ता, जैसे कि लोमड़ी हो गया, भेड़ हो गया, शेर हो गया, मांसाहारी। और तृतीय उपभोक्ता के अंतर्गत कौन से आते हैं? जो द्वितीय उपभोक्ता का भोजन करता है, जैसे लोमड़ी खाती है क्या? शेर, चीता, लोमड़ी जैसे कि शेर आ गया, बाघ आ गया, चीता आ गया, ये क्या करता है कि द्वितीय उपभोक्ता को ही खा जाता है। द्वितीय उपभोक्ता हमारा लोमड़ी हो गया था, बकरी हो गया था, और इन सबको लोमड़ी हो गया था, भेड़िया हो गया, और इन सबको जो खा जाएगा वो तृतीय उपभोक्ता हो जाएगा। जैसे कि शेर हो गया, बाघ, आप भी तृतीय उपभोक्ता में आइएगा क्योंकि आप मांसाहारी हैं। ठीक है। अगला क्वेश्चन बताइएगा कि अपघटक का क्या कार्य है? अपघटक का ये मृत उत्पादक एवं उपभोक्ताओं का अपघटन कर इन्हें भौतिक तत्वों में परिवर्तन करता है। बहुत अच्छा याद है आपको। चलिए आप बताइएगा कि पर्यावरण के अजैविक घटक कौन से होते हैं? अजैविक घटक बताना है। पर्यावरण के अजैविक घटक कौन से होते हैं? एक तो बता दीजिए। पर्यावरण के 1-2 अजैविक घटक का नाम बताइए, तो याद रखेंगे। आप बता सकते हैं? हाँ, बता सकते हैं। जलवायु में आपका हो जाएगा ताप, जल हो जाएगा जलवायु, ताप। कार्बनिक में हो जाएगा आपका नाइट्रोजन, सल्फर, कैल्शियम। बहुत अच्छा। ठीक है। और कार्बनिक में हो जाएगा प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, लिपिड्स। बहुत अच्छा याद है आपको। इनका कहने का मतलब है कि पर्यावरण के जो अजैविक घटक है उनमें जो जलवायु आएंगे उनमें ताप और जल आ जाएगा। और कार्बनिक अगर घटक में देखा जाए तो नाइट्रोजन, कैल्शियम, सल्फर व फास्फोरस और कार्बनिक पदार्थ आ जाएंगे। और कार्बनिक के घटक में देखा जाए तो क्या क्या आ जाएगा? लिपिड्स आ जाएगा, कार्बोहाइड्रेट आ जाएगा है। ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि पर्यावरण शिक्षा की पहली संगोष्ठी कहाँ आयोजित की गई थी? आपका क्वेश्चन है ना, बताइएगा कि पर्यावरण शिक्षा की पहली संगोष्ठी कहाँ आयोजित की गई थी? पर्यावरण शिक्षा की पहली संगोष्ठी कहाँ आयोजित की गई थी? शिक्षा पर्यावरण स्टॉकहोम ठीक है, स्टॉकहोम और 1972। ठीक है ना। आप बताइएगा कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैस के स्थान पर किस गैस का प्रयोग किया जा सकता है? HFC 134A का प्रयोग किया जा सकता है। CFC के स्थान पर HFC 134A का प्रयोग किया जा सकता है। चलिए सोनू जी बताइए कि रेगिस्तान में पैदा होने वाले पौधे को क्या कहते हैं? रेगिस्तान में कौन फाइट? जीरो फाइट कहा जाता है। ठीक है। अब बताइएगा कि विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? बिल्कुल 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया था? पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 था। बिल्कुल 1986 ईस्वी में किया गया था। वन संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया था? वन संरक्षण अधिनियम 1972 ईस्वी में संरक्षण अधिनियम पारित किया गया। अगला क्वेश्चन है कि पारिस्थितिक शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? पारिस्थितिक शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? नहीं, रिटर्न ने किया था पारिस्थितिक शब्द का प्रयोग। ठीक है। आपका क्वेश्चन है कि पर्यावरण विकास हेतु राष्ट्रीय संरक्षण नीति की स्थापना कब हुई थी? 1992 ईस्वी में पर्यावरण के विकास हेतु राष्ट्रीय संरक्षण नीति की स्थापना की गई थी। सल्फर डाइऑक्साइड अर्थात के SO2, सल्फर ट्राइऑक्साइड अर्थात के SO3, नाइट्रोजन ऑक्साइड अर्थात के NO वातावरणीय जल के साथ क्रिया करके सल्फ्यूरिक अम्ल तथा नाइट्रिक अम्ल का निर्माण करते हैं। वर्षा जल के साथ ये अम्लीय पृथ्वी पर आते हैं तो इन्हें क्या कहा जाता है? अम्लीय वर्षा कहा जाता है। और इससे सबसे ज्यादा नुकसान अभी ताजमहल को होगा। ठीक है ना। अगला क्वेश्चन आप बताएगा कि प्रमुख वायु प्रदूषक कौन कौन से होते हैं? एक तो का नाम बता दीजिए। कार्बन मोनोऑक्साइड हो जाएगा, और SO2 हो जाएगा, सल्फर डाइऑक्साइड हो जाएगा, हाइड्रोजन सल्फाइड हो जाएगा, हाइड्रोजन फ्लोराइड हो जाएगा, नाइट्रोजन के ऑक्साइड भी हो सकता है, हाइड्रोकार्बन, अमोनिया, तंबाकू का धुआं, फ्लोराइड्स और धूल कण तथा धुएं और एरोसोल्स, ये सभी क्या हो जाएंगे? वायु प्रदूषण के मुख्य घटक हो जाएंगे। बताइएगा। अच्छा क्वेश्चन है कि पृथ्वी पर उपलब्ध जल की मात्रा का कितना प्रतिशत भाग स्वच्छ जल में आता है? 2.8% भाग ही स्वच्छ जल होता है। जो पृथ्वी पर जितने भी जल की मात्रा उपलब्ध है उसमें से 2.8% स्वच्छ जल होता है। अगला क्वेश्चन किनका क्वेश्चन है? आपका क्वेश्चन है कि जल प्रदूषण के प्रमुख स्रोत बताएं कि जल प्रदूषण आखिर कैसे हो रहा है? इसका प्रदूषण के मुख्य स्रोत कार्बोनेट, क्लोराइड, सोडियम और बाइकार्बोनेट, मैग्नीशियम और पोटेशियम के सल्फेट, अमोनिया, और उसके बाद कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड, ये सभी जल प्रदूषण के स्रोत होते हैं।
आपका क्वेश्चन है कि वायु प्रदूषण का विश्वसनीय कारक क्या है? लाइकेन तथा मॉस होता है। वायु प्रदूषण का विश्वसनीय कारक लाइकेन तथा मॉस होता है। चलिए आप बताइए कौन सा प्रदूषक जैव अक्षयकारी प्रदूषक है? जैव अक्षयकारी, हाँ, कौन सा प्रदूषक जैव अक्षयकारी प्रदूषक होता है? तो डीडीटी और प्लास्टिक पारा, डीडीटी प्लास्टिक पारा जैव अक्षयकारी प्रदूषक होता है। तो लास्ट क्वेश्चन आप बताइए विजय जी कि मानव जनित प्रदूषण क्या कहलाता है? परजैविक। बिल्कुल, परजैविक कहलाता है। तो आज का वीडियो हम लोग यहीं बंद करते हैं, और इस वीडियो का अगर पीडीएफ आप लोग को डाउनलोड करना है तो हमारे टेलीग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में होगा, तो आप वहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। वैसे ये जो रुक्मिणी प्रकाशन का घटना सार संग्रह का जो पुस्तक आया है 18,000 के आसपास क्वेश्चन उसमें है, उसी का हम लोग पढ़ रहे हैं। धन्यवाद।